शेर राजा की शादी का अपमान और लोमड़ी का गुप्त विवाह। शेर राजा, सब सुनो, आज मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा दिन है। जानते हो इस दिन के लिए मैंने कितना कुछ सहा है। 7 दिनों से मैंने कम मांस खाया है और सिर्फ फल खाए हैं, ताकि मेरा चेहरा कोमल और कोमल दिखे। मैंने राजा की तरह कटहल खाया है। इस चेहरे को देखो, क्या कोई कहेगा कि कल भी मैंने हिरण का शिकार किया था। आज मैं बकरे को ऐसे सजाए हुए मंडप में लाऊंगा कि बाघ ईर्ष्या करेगा, हाथी हैरान होगा और बंदर उल्टा लटक कर तस्वीरें खींचवाएगा। और रही बात पोशाक की, आज मेरे सिर पर जो मुकुट रखा जाएगा उसकी कीमत में आधा जंगल खरीदा जा सकता है। जब मैं आईने के सामने खड़ा होता हूँ तो मेरी ही छाती धड़कती है। अरे क्या ये मैं हूँ? आज से मैं सिंगल नहीं, कुप्पल गोल्ड का ब्रांड एम्बेसडर बनूंगा। हा। बंदर महाराज, आप सिर्फ एक जोड़ा नहीं है। अगर आज से मांस खाना छोड़ दिया तो आप शाकाहारी हो जाएंगे। लोमड़ी, अरे इस शाही जुलूस को देखकर तो मुझे लग रहा है जैसे ये शादी नहीं, किसी फिल्म की शूटिंग हो रही हो। आगे आगे शेर राजा सोने के गहनों से जगमगा रहा है, पीछे हाथी ढोल बजा रहे हैं, बाघ ताल मिला रहे हैं, बंदर नाच रहे हैं, और मैं मैं तो बस हंस रहा हूँ। लेकिन राजा की आंखों में तो मुझे बस एक बकरी की छवि दिखाई दे रही है। मैं कहता हूँ राजा, जरा संभल कर। प्यार एक ऐसी चीज है, चाहे तुम कितने भी सज धज लो, अगर दुल्हन चली गई तो तुम्हारे सारे कपड़े मातम में बदल जाएंगे। मुझे पता है, राजा मुझे दुश्मन समझता है, सोचता है कि मैं बस मजाक कर रहा हूँ, लेकिन असल में मैं सच कह रहा हूँ। एक बार प्यार में पड़ जाए तो शेर भी बिल्ली की तरह रोता है। शेर, लोमड़ी, तू चुप रह। तूने जिंदगी में कभी प्यार किया ही नहीं। लोमड़ी, तुम मुझसे प्यार नहीं करते, फिर भी मैंने धोखा देने की कई कहानियां सुनी हैं। बंदर, मैं मंडप में आ गया हूँ। लेकिन रुको, ये कैसी गंध है? ये फूलों की गंध नहीं, ये गधे की गंध है। अरे बकरी कहाँ है? हे भगवान! महाराज, अगर मैं आपको धीरे धीरे खबर बताऊं तो बकरी गधे के साथ भाग गई। क्या आप यकीन करेंगे? मेरा मतलब है, शाही दूल्हे से शादी करने के बजाय बकरी गधे के साथ भाग गई। यही फिल्म का सबसे बड़ा ट्विस्ट है। मुझे लगता है बकरी ने आखिरकार कह दिया, मुझे कोई ऐसा चाहिए जो गाने गाए, कविताएं सुनाए और गाजर बांटे। महाराज, शायद आपकी दहाड़ उसके लिए बहुत ज्यादा हो गई होगी। शेर, चुप रहो, मैं इस अपमान के दिन को काला दिन घोषित करूंगा। शेर राजा, आज से जंगल में किसी की शादी नहीं होगी। मैं कहता हूँ नहीं, सब अविवाहित रहेंगे, बिल्कुल मेरी तरह। मेरा अपमान हुआ है, इसलिए सबको ये दर्द सहना पड़ेगा। क्या तुम्हें लगता है प्यार सिर्फ चिड़ियों और फूलों का खेल है? नहीं, प्यार का मतलब है तुम सचते हो, पैसे खर्च करते हो और फिर दुल्हन भाग जाती है। अरे मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता। अगर बकरी मेरी नहीं हुई तो किसी की दुल्हन नहीं होगी। ये मेरा कानून है, ये मेरे जंगल का कानून है। बाघ, महाराज, अगर आप न होते तो ये जंगल रोमांटिक जंगल नहीं होता। गहना, हे, अगर राजा शादियां रोक दे तो क्या होगा? प्यार तो चुपके से होता है, शादियां तो चुपचाप होती हैं। मैं तो लोमड़ी हूँ, मेरे दिमाग में हजारों तरकीबें हैं। मैंने चुपके से दुल्हन चुनी, आम, कटहल और केले की दावत रखी और किसी को पता भी न चले शादी कर ली। अगर राजा को पता चल गया तो वह गुस्से में अपनी पूंछ काट लेगा। लेकिन मैं कहता हूँ, जिंदगी में एक वक्त ऐसा आता है जब किसी की दहाड़ भी तुम्हें रोक नहीं पाती। तब तुम्हें अपनी खुशी खुद ढूंढनी चाहिए। बंदर, गहना भाई, अगर राजा को पता चल गया तो वह तुम्हें ताज की बजाय फावड़े से मारेगा। शेर राजा, अरे मेरे जंगल का कानून तोड़ने की हिम्मत कौन करता है? मैंने कहा था शादी नहीं होगी, और फिर भी सब चोरी छिपे शादी कर रहे हैं। बाघ, हाथी, बंदर सब। अरे क्या मुझे इतना भी डर नहीं लगता? मैं शेर राजा हूँ। जब मैं दहाड़ता हूँ तो पत्ते कांप उठते हैं, नदियाँ रुक जाती हैं। लेकिन आज देख रहा हूँ,
वे मेरी तरफ ध्यान ही नहीं देते। लोमड़ी, क्या तुम भी शादीशुदा हो? तुमने तो कहा था कि तुम जिंदगी भर आज़ाद रहना चाहती हो। लोमड़ी, महाराज, आज़ाद होने के लिए तुम्हें शिकार अकेले बांटना होगा। साथ मिलकर शिकार करना ज्यादा फायदेमंद है। शेर राजा, सबकी शादी हो गई मेरे सिवा। मुझे बकरी बहुत पसंद थी, इसलिए मैंने अपनी शाही दहाड़ कम कर दी और खाने में मांस की जगह सलाद लिया। लेकिन वो मुझे छोड़कर गधे के साथ चला गया। क्या मैं कम सुंदर हूँ? क्या मेरी ताकत कम हो गई है? या मेरी दहाड़ वाकई तेज हो गई है? आह, प्यार बहुत पेचीदा चीज है। जो जंगल दहाड़ से हिल सकता है, उसे उससे जीता नहीं जा सकता। बंदर, महाराज, असली वजह ये है, गधे गाना जानते हैं और आप सिर्फ दहाड़ते हैं। सब हंसते हैं और लूटो पुटी खाते हैं और कहते हैं, तुम मरो मैं रोऊं।